नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं जे आर मोबाइल रिपेयरिंग चैनल। देखिए दोस्तों, आज हमारे पास जियो का F320B मोबाइल है और इसमें रिंगर का प्रॉब्लम है दोस्तों। रिंगर में आवाज़ कम आ रही है और फटी फटी सी आती है। तो आज हम इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करते हैं दोस्तों। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं रिंगटोन बजाकर आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, बहुत ही कम आवाज़ आ रही है और फटी फटी आ रही है। ये देखिए, कई कई रिंगटोन की आवाज़ तो आ ही नहीं रही है, आपको शायद सुनाई भी नहीं दे रही होगी। ये देखिए, तो मोबाइल को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में जो बेल का आइकन दिख रहा है उसे दबा के नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों, मेरा वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। मेरे हर वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, पहला स्टेप यही होता है कि आपको ये रिंगर चेंज करके देखना पड़ता है। तो हम पहले इस रिंगर को चेंज करके देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। ये देखिए, मेरे पास एक नया रिंगर है, तो मैं इसको लगा कर देखता हूँ। तो दोस्तों, मैं अपने हर वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो मेरा वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। आप मेरा वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। और दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। और अगर आपको वीडियो में कोई प्रॉब्लम लगता है तो कमेंट करिए और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिए। तो ये देखिए दोस्तों, पहले स्टेप में हमने इसमें रिंगर चेंज कर दिया है और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। अगर कोई दूसरा प्रॉब्लम होगा तो हम आगे इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, रिंगर चेंज करने से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। इसमें रिंगर ही ख़राब था। और अगर कभी कोई दूसरा मोबाइल आएगा जिसमें कुछ और प्रॉब्लम होगा तो वीडियो में ज़रूर बना दूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों, मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद और मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। थैंक यू।